अस्सलाम वालेकुम। डेली न्यूज़ अपडेट के साथ मैं सैयद खान। अल्हम्दुलिल्लाह कराची में मूसलाधार से शदीद मूसलाधार बारिश बरसाने के बाद सिस्टम इस वक्त बलूचिस्तान में मौजूद है, जबकि एक और हवा का मजबूत कम दबाव राजस्थान पे मौजूद है। फिलहाल अब तक ये कंफ्यूजन है कि इसकी अगली मंजिल कहाँ होगी। जो सिस्टम इस वक्त बलूचिस्तान पे मौजूद है, तो इम्कानात ये बन रहे हैं कि इस सिस्टम का राजस्थान वाले सिस्टम से नेक्सिस बन जाए। इस सूरत में स्पेशली सिंध की साहिली पट्टी और कराची में मूसलाधार बारिश के इम्कानात बनते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल अभी भी कुछ भी कहना आज वक्त होगा, शाम तक सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। बाकी आज शाम बलूचिस्तान वाले सिस्टम के जेर असर इसकी तरफ एक्टिव होने के बाद कराची में आज शाम रात स्पेशली साउथ और वेस्ट के इलाकों में एक बार फिर बारिश की सरगर्मियां हो सकती हैं। ऐसे ही अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।